आज एक सारी वीडियो बना रहे हैं। सारे को उधार करके चला गया मेरे घर आपके घर सारे को उधार ना करे बाकी दे ला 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 ऊपर कर अच्छा ला थोड़ी बात होने चले चल जान बात आगे कर और आगे कर नहीं ना बस ऐसे लाओ बस ठीक हां जा दे अगली बात ये क्या है ऐसी शानी है शानी अच्छा कर सकते ये ना लक्ष्य दूसरा बच्चे बाल लेने चले सही तो बस वहाँ रहने जाना अच्छा हम बातें करेंगे अरे नहीं वीडियो नहीं उन्हें तो आज आकर नहीं आया चलो मुड़ करेंगे आज चले आ जाओ चलो लंबी बात नहीं गली का अब बात करें ये बात करेगा ये बात होगा अच्छा जा चल तेरे कर और होना चाहिए ना मैं पहले ये देखो बिचारे सोच रहे हो ना चल हम जाने बस ला जाता है बस नमाज में दौड़ पूछा क्या करना है ठसका लाना उसको लाना है ठसका चलिए ना उसको गोटिया संग मेरे को मैंने टीसी में तेरे साथ वो तो लेटेस्ट का बनाना चेक करने हैं जी खोल के दे लाश मुका उसको से साथ विचार है गाड़ी बंद करो ना क्या कर रहे थे उसके अरे ठीक है नहीं तू था ना
इसका तो मुख नहीं सवाल क्या दोड़ियां ना कितने रन दोड़ियां डाले तो रहा बाहर निकल डाले तो रहा मारे संजाने गया टैंकी वाला अरे यार ठीक है ना मैं मोड़ दे जाता है कि मैं कुछ उधर मुताजा है चैन वाला नहीं अंजीरा आदमी ने ये रे टैंकी ट्रैक्टर रे माल लाना भाई जाता है नहीं तो लगा आपको ना खोपते रखो जरा वालेकुम अस्सलाम ये ताकि किधर आया जी ताकि ट्रक क्या पेड़े आया माई की वजह से जगह दार वो कंजरी ने पुत्रा चानी आवा माल ना जाने का तो जा पान मैंने क्या कर गया मैं बगैर की याद नहीं बड़ा मेहमान है ना मेहमान ही बना खिदमत कर रहा अलग गांठ लगा दी है मेहमान है ये डर गया आला तो मैंने हफ्ते भी करना जल मारे को नहीं देना है क्या क्या पता है ना इतना नस्ली नहीं है मैं पता है चला इनसे चाप घर बैठ है ये लगा क्या आपका कार पता है धरो क्या कर रहे हैं पहले लगना किसी को लगवा सीधा कर सके वो जन पता है वो मैं चाहे ना तो हाँ जी चैनल बनाया हुआ है उसका
खुद है एक ही कंपनी केवी टैक्सी है ना ये पूरा नहीं है ना ये कॉम्पैक्ट है ना ये केवी टैक्स है ये क्या लेके आए तुसा किस शक पास छड़िया ये 2 दफा चंगी बड़ी लेदर बदली कराए इस वास्ते मैंने मना किया है ना दूसरा पास नहीं केवी टैक्स है देसी लेदर वाले पास तो सी ना खुद सुपरनोवा का बिल्कुल बंद हो गया दो दिलाना तो ये दो दिन नहीं अगले खोल हां अगले खोल ले केवी टैक्स आ गया मेरे सही लेटर के चलना है ना सही जगह लेटर के चलने कॉन्टैक्ट केवी टैक्स एनटीडी सुपरनोवा क्या टैक्स पे लाग ना बाहर है लाते क्या करेगा कार ना गड़ी लगा आने नहीं ये स्टार्टिंग में एग्जाम में तो जानिन चीज़ एग्जाम में ले खोल लेना सारी ना अब खोल लेना है और जॉइन नहीं ब्लैक नहीं होना हां तो जाए जॉइन नहीं ब्लैक नहीं
सुबह आइए सुबह के समय है 10 गाड़ी दी जाएगी ये अंदर से कापा है कापा ज़्यादा आ जाएगा ज़्यादा आने में वेट कर है तो जाएगी तो आई मैंने उस टाइम पे अकाउंट दिया जैसे बाजी जरा अपनी नजर सानी करते हो फिर सानिया से भेजा है ना आंदी इसको सानी नहीं ना तो निशानी कर दी वो पैसे लागे हमारे ना रशीदियाँ चल पल्ली इन ठोक लेते सी लाख पानी पाँच मैं नजर मारा होता रशीदियाँ काटना ना गर्मी लग रहा है गर्मी हमको भी लग रहा है हम कभी बाइक पे बैठे हैं चल थले करो थले थले थोड़ा उत्ते करो छोड़ दिए बस थले ये शिका ने क्या चीज लाई है ताकि ऊपर रख दो ताकि थोड़ा भी ले चल मिल गया ये चाय डबे में चाय ग्रीस भी चाय सब को आगे खा इसके काबले भी इसमें
पर एक हल्के पवे ओ शाह कहने 20 कर दे चाह कर दे पीछे मैं इतना दिमाग है मेरा नाल ही ऐसे नाल जोड़ना बस बस